पैसा दियो पैसा। बिल्कुल परेशान कर हो। काली खांसी तुमने जब आवत है तब तुम हमसे बतावा तो कि हमरे खांसी हुआ। देखो देखो ये मेरे खांसी है कि हुआ से उड़ के ये दे भैया है। ये दे भैया तुम यहाँ। अरे यार उठाओ। तुम उठाओ ना। ये मेरे खांसो कि तुम राजस्थान पहुंच जाओ खांसत खांसत। इतने बड़े हरामी हो गए। अबे देख लो बैटरी रिक्शा हो तो हम बैठा दे रिक्शा बैठे बैटरी रिक्शा पे राजस्थान पहुंच जाओ। सीना फटा जाता है। अरे यार अरे भैया वो तक कहाँ पहुंच गया है? कहाँ भैया तुम? यार भैया तने उतार लो। फंस गए कौनो राख के ना है बंद हो एकदम से। कहा यार ए भैया तने उतार लो यार, बहुत बुरा फंस गए यार। अरे यार तुमका कहा बताई यार। नीचे उतर बे। कैसे उतर यार? देखो साले कहीं हिम में खांसी सा दो साला कैसे टंगा है ऊपर। उधर नीचे। अरे उतरे थे यार, रुके रहो। एक तो खांसी परेशान करे है। अरे मिल जाए कोनो डॉक्टर भाई तो खांसी के ऑपरेशन करा दी तुम्हारा। अरे तू हमका ना पकड़ो यार, हम तुमका पकड़ाबो। हमें तो पकड़ो वैसे हम का पकड़ी है। हाँ आइए देखते हैं बैठचंद मजा आएगा। अरे यार तुम हमका कहा उड़ा लाए यार। तुम बिल्कुल यार उठा उठ जल्दी उठ जल्दी उठ जल्दी उठ। इधर ये बहुत खांसी आवत है। इधर आ बे इधर आ। ये के जहां पर मार बे तुम्हारा मुंह बिगड़ जे। तुम बताए नहीं थे साला हमका पकड़ के खाते उठा ले। साला पैरा पे लटा दिया। अरे हम कहूं जानित रहा यार, तुम इधर चले आई हो। जानित रहा साला। चलो भैया खांसी आवत है। खांसी मारे बिल्कुल ले जाओ अब जाओ। अब कैसरगंज में जाओ कूद कूद चले जाओ। अरे नहीं भैया कूद कूद के कैसे चले जी यार? कूद कूद के कैसे चले जी भाई? हमें तो लूट लिया मिलके हुस्न। रुको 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 रुको। ई भैया कहिया हमरे लिहा जाओ। वहाँ डॉक्टर कहिया दिखाई दी तो नहीं बर। तुम डॉक्टर के उतने छोड़ दियो बाकी देख ले। हम फोन से बात कर ले। ठीक है बैठा दो। हाँ लिहा जाओ भैया। बैठा दो बैठा दो। यहाँ काम है हमारा भैया, और कौन काम यार? रोज सवारी छोड़ना। ले मुड़े चढ़ गए मुड़े पर। अरे जा पीछे बैठा यार, पीछे जाके बैठो। पीछे जाके बैठे थे। बैठे हो? हाँ बैठे तो रुके रहो। या बैल का देखो। अरे कहा यार क्रिस के तुम्हें ऋतिक रोशन बने हो। ऊपर लाई चढ़ के बैठे के नीचे बैठे गए। अरे यार सीट पर बैठो, सीट पर यार। अरे सीट पर बैठे थे यार। या देखो ए साथ कायदे उतर लियो तो मार दे। थोड़ा जाएगा आपको दूध गिरी हो जाए के। ये सीट पर बैठे कर ऊपर चढ़े कह दे। अरे भैया हम बताई गिरा हुआ छोड़ दिया यार। तुम यार डांटा ना यार हमका। चुपचाप शांति से बैठ जाओ। हमारा मूड ना खराब करो यार। ऐसे कस्टमर छोड़ गया है कि बैठ गए ना। चले हाँ बैठ गए। चलो कहाँ गए रे? तू कहाँ उतर गए? अरे भैया दे। अरे मोर भैया यार ऊपर लाई चढ़ के बैठा का यार। कमजोर है, यो कमजोर है। टूट जाए यार। ये ले देने पर जो उतर नीचे उतर। अरे यार हमका खुद ही ना समझ हम यहाँ कैसे आई गए? अरे यार माने पड़ी तू का यार। तू कौन साले बंद के अब कल आके आ बैठी रिक्शा चढ़ा दी। अरे उतार यार यहाँ जाओ। खेतन के खराब हुए आलू शाम से जाके बैठ जा यार। बहुत खांसी आवत भैया, बहुत खांसी आवत। उधर नहीं इधर ऐसे पकड़ के ऐसे लेट जा आराम से। चलित है ठीक है। ये जाओ चले। हाँ चलो आराम से बैठे रहे हो। हाँ ठीक। चलिए ना। हाँ चलो। चलो भैया चलो। अरे चल दियो तुम तो हो जाती पटरा। तुम पटरा हो जियो पटरा। कौनो काजक ना रही चाहिए वहां सड़ा हुआ। अरे यार साल काजे इधर बैठ जा रे। इधर बैठ जा। तोर खांसी हो गई कि पूरा कौन ईटा लगेगा खपड़ी मार दी का। ए बैठ आराम से बैठ थे। अब ना खास से कल एक तो इतनी खराब रास्ता उसके बाद में तुम सर आफत किया यहाँ पे। यूं मोटबा साला अजीब साला आई घूम का फंसा एक बार है।
कहाँ आराम आराम से जाइत रहा। अब तक तो साला 4 सवारी लेके होते कैसे रन छोड़े होते, उसके बाद में 15 सवारी लेके होते जरवल छोड़े होते। तो साले खांसी के चक्कर में ही है हमारा यह सब पूरा बंटा धार हो गया। मोटौना पता नहीं कहाँ हमको छोड़ के चले गए, कहाँ लिया जाता हमका। खांसी इतना आवत है, बहुत गहरी खांसी हो गई है। कहा है तो बहुत गहरी खांसी है भैया। ज्यादा दिन से हमका लागल प्रॉब्लम है, तब भाई इनमें होते वरना इनमें हो ना चाहिए वैसे खांसी। तो हमरा सब क्या आवत जात है, लेकिन कौलो आज तक बहुत कोनो दिक्कत भा नहीं है वैसे कि गायब हो जाए तुरंत के तुरंत। बहुत क्या ये है भैया, बहुत खांसी। लग क्या गया है ना। हाँ भैया, बस आई गए आएंगे भैया। उतरो उतरो आओ, उतरो उधर उतर लियो। उतरी था। आओ ला पैसा लो। पैसा? हाँ पैसा लाओ, पैसा लाया हो तो पैसा दे हो का। पैसा भैया नहीं दी ना। अरे यार तुम्हारे सामने बैठा ही नहीं, तुमका पैसा 1 रुपया दीन ना है हमका। पैसा लो। पैसा अब हम कहाँ दी हो तुमका, जब भैया हमारा नहीं दी ना तुमका पैसा। अरे यार आयो तुम है तो पैसा तो दे है यार। अरे यार पैसा हम क्या करें यार। ए ज्यादा मुरहिबा हमरे साथे न करो, समझो। पैसा लेके तब भेज आबे, ये समझे रहे हो। ये तुम्हारी मुरहिबा अपने भैया को दिखाया जो मटुओ है, उन्हीं का दिखाए, हमका ना दिखायो। अरे मोरा बाप रे बाप यार, तोर कहूँ में खांसी है जा। अरे यार पैसा दे हमका, हम चले। पैसा दे पैसा। ले पैसा यार तुम। अब कहाँ गए रे, कहाँ गए? अरे कहाँ गए रे? देखो साला पर्स निकाली उसके बाद में साला खास दी तो अंदर गायब हो गया। अब साला पता नहीं कहाँ पड़ा हुआ है। अरे यार ये हमका देखो चूतिया समझ रखे हैं। अरे पैसा तो हम घुस के ले लेवा, जेब तुम्हारा घर से लेके मैं तुमका क्या लागत है कि तुम खास के भाग दियो तो पैसा छोड़ दे। हम इनका घर से पैसा ले ले बे। चलो ऊपर कुछ बैठा है कहा यार, कुछ चिड़ाई चंगुरा है कहा हो तो इतना ही खड़बड़ाहट है ऊपर। याद बैठे हैं, याद इनका दिया कब खास के साला कहाँ भाई। उधर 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 तोरन घरन जाई थे, तोरन घरन जाई तो पैसा लेके रहे तुमसे हम। नीचे उतर, नीचे उतर नीचे। अरे यार उतारो यार हमका। पैसा दिया पैसा। अरे यार चला डाहे है यू डाहे है। अरे भैया यार पैसा हम अकाउंट में दे दे रहे, अभी बोली नहीं भाई, बोली बाहर साले कर रहे यार। नीचे उतर नीचे उतर। अरे यार भैया यार पैसा दे, जो साला बीमारी आदमी बैठा है नहीं और खांसी हो गए कि कुड़ौनी साहबा हो गए जो खत्म ही नहीं होते। उधर बैठ इनका चक्कर में साला हमरे खांसी आवे लाग है। तुम ना चलो भैया, यू रोड पर ना हम आए होते ना हमारे साथ यू साला यू समस्या हमरे आते आवत। चलो तुम्हारे घरे चली थे हम, धरा जानी थे तुम्हारा हम। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ चल चल अपने भैया के घर आएगा तुमने, चल। तुम यहाँ कैसे आए क्यों? हैं? रिक्शा वाला हमारे साथ है, वो कहाँ का? अरे यार भैया हमका माफी दो, हमका माफी दो भैया। नहीं तुम्हारा रिक्शा अगर हम बैठा लीजिए तो कोई जिम्मेदारी ना है तुम्हारा। अरे बैठा लेके मुझे घुमा, तुम छोड़ दियो, रस्तम छोड़ दियो यो। अरे रस्तम छोड़ नहीं दिन नहीं, खुद ही चला छुटाल भैसा है भैया। अरे एक बाजी खाता था तो कहूँ छत पर, एक बाजी खा तो कहूँ बिरवा पर, एक बाजी खा तो कहूँ खेते भैया, एक बाजी खा तो कहूँ गाड़ी का आगे आ जात। अरे परेशान हो गया। तो हम कही थे तुमका कौनो मेर के लेके जाए रहा है, तुमका रुपया कमाए रहा है ना। अरे तो रुपया कमाए रहा तो कहा अपन वहाँ चरित्र खोज दी यार, गांव में घुस जाये क्या? आती है तो कहूँ ना भागा जाता है यार। तो इसे खांसी ना आइए मतलब तक कूद का होते है। पैसा हमारा हमका दे दे भैया। सुनो हम जाइए। पैसा 5 रुपया धरे लौंडे। 5 रुपया? हाँ तो कहा तब कहा बरहौली पड़ाव से कैसरगंज के कहो 50 रुपया ले आओ, 5 रुपया तो भैया।
5 रुपया है, 10 रुपया महंगाई बढ़ गई, 10 रुपया किरावा है। और जो अतरा नाटक कैसे जब अतरा हम इनका बैटरी फूके हल उनके गाड़ी के उनके घर का हजाना को भरी हजाना उनके है। रुको तो ठीक है, और का अगर ऐसी बात है तो हम फोन 100 नंबर फोन मिलाए दी थे 112, और वही मैंने बताई थी पहले उसे क्या मरीज के यहाँ बीच रास्ता छोड़े कैसे हुआ था, वही पे फैसला कर दिया। यूँ तो गलत बात है भैया। 250 लियो रखो फोन, रखो यूँ तो गलत बात है यार। मैं यार दूसरे के साथ यार मजदूर के साथ ही मैं कर दो यार। तो जितना रुपया पड़ी उतना रुपया तो ले 5 रुपये दे 5 रुपया ले जा तू 5 रुपया 5 रुपया ना हमरे 5 रुपया खत्ती मरे नहीं जाई थे। तुम्हें इतना पता है कितना 5 रुपया कमाई थे उमन हम। हाँ तो हाँ जाओ, तुम अमीर हो जाओ, हम गरीब हो जाइए। तुम अमीर हो जाओ, तुम अमीर हो जाओ। जाओ 5 रुपये में चखना न पियो जाओ।